हेलो दोस्त, नमस्कार दोस्तों। मैं विक्रम क्रिस्टल एसी आर एंड सर्विस। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने मेरी वीडियो को लाइक किया, शेयर किया, सराहा, जो इतना प्यार दिया, तो उसके लिए तहे दिल से सबका शुक्रिया अदा है। तो दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए इन्वर्टर एसी के बारे में। जो आज का मेरा चैप्टर है इन्वर्टर एसी। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे इन्वर्टर एसी के बारे में। ठीक है दोस्तों, पहले हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं एसी की साइकिल के बारे में। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आपको इस पिक्चर में दिखाया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, अब देखो दोस्तों, इसमें क्या है, कंप्रेसर दिखाया गया है। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, ये कंप्रेसर है। ठीक है दोस्तों, ये हमारी डिस्चार्ज लाइन है। डिस्चार्ज लाइन क्या है, 4 वे वॉल। ये 4 वे वॉल से होते हुए हमारे कंडेंसर कंडेंसर में जा रही है। ठीक है दोस्तों, कंडेंसर से होते हुए फिर ये लिक्विड लाइन एक्सपेंशन वॉल से फिर हमारा इंडोर यानी कूलिंग कोयल से होते हुए फिर ये रिटर्न कंप्रेसर। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा रेफ्रिजरेशन साइकिल विद 4 वे वॉल के साथ में। ठीक है दोस्तों, इसके बारे में एडवांस क्या है 4 वे वॉल का अगली वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं इन्वर्टर एसी के बारे में। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ इन्वर्टर एसी। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इन्वर्टर एसी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इन्वर्टर एसी होता क्या है। जैसे कि मार्केट वगैरह में हम कहीं काम करते हैं या कोई हमसे पूछता है या सुनने में आता है इन्वर्टर एसी। तो दोस्तों, मैं बताता हूँ इन्वर्टर एसी ये एक ऐसा एसी है जो हमारा डीसी करंट पे काम करता है। ठीक है दोस्तों, इसमें जो कंप्रेसर की खासियत है वो हमारा डीसी करंट पे चलता है। अब डीसी करंट को यहाँ पे कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे पीसीबी बोर्ड का प्रयोग किया जाता है। यानी कि जो हमारा आउटडोर यूनिट होता है उसमें एक पीसीबी लगा होता है। पीसीबी के द्वारा हमारी एसी सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट किया जाता है, और जिसमें हमारी कंप्रेसर मोटर होती है वो डीसी होती है। इसीलिए हम इसको इन्वर्टर एसी बोलते हैं। अब इन्वर्टर एसी काम कैसे करता है ये हम जानेंगे। तो दोस्तों देखो, मैं बताना चाहूँगा इसमें क्या होता है। इसके पार्ट जो मेनली पार्ट होते हैं, जैसे कि इसमें होता है मोटराइज एक्सपेंशन वॉल्व, यानी कि इसको हम इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वॉल्व भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये काम करने का तरीका क्या है इसका, अभी हम देखते हैं। तो जो काम करने का तरीका है इसका, जैसे हम एसी में सप्लाई देते हैं, एसी हमारा ऑन हो जाता है। ऑन होने के बाद अब वो क्या है, जब जैसे कि आपने 25 डिग्री टेम्परेचर सेट किया, तो जो आपका टेम्परेचर आ जाएगा, लेकिन आपका कंप्रेसर ऑफ नहीं होगा। यानी कि वो टेम्परेचर को मेंटेन करके चलेगा। वो उसमें कम से कम स्पीड, ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर के हिसाब से कम ज़्यादा स्पीड होती रहेगी। अब इन्वर्टर एसी का फ़ायदा क्या है दोस्तों, इसका फ़ायदा ये है कि जो हमारा स्टैंडर्ड एसी होता है, यानी कि इन्वर्टर से पहले जो हमारे एसी आ रहे थे उसमें ये सिस्टम नहीं था। उसमें जो हमारा टेम्परेचर आता था, तो टेम्परेचर आने के बाद हमारा कंप्रेसर ऑफ हो जाता था, फिर स्टार्ट होता था, फिर ऑफ हो जाता था। तो उसमें क्या होता था कि स्टार्टिंग रनिंग करंट ज़्यादा लेता था। तो इसके चलते इसको ख़त्म किया गया। उसके बाद जो आया इन्वर्टर एसी में कंप्रेसर ऑफ नहीं हो रहा है, मशीन आपकी चल रही है, यानी कंप्रेसर ऑन है, वो मेंटेन करके चल रहा है आपका। और दूसरी चीज़ बताना चाहूँगा, इसकी जो स्टार्टिंग कॉस्ट है वो महंगी है। यानी कि जो नॉर्मल हम एसी खरीदते हैं उसकी कॉस्टिंग कम मिलेगी और इन्वर्टर एसी की कॉस्टिंग ज़्यादा मिलेगी। वो इसलिए क्योंकि इसमें जो टेक्नोलॉजी है वो इन्वर्टर बेस्ड टेक्नोलॉजी है, और बाकी इसकी जो रनिंग कॉस्ट है वो सस्ती है। रनिंग कॉस्ट इसलिए सस्ती है क्योंकि जो हमारा स्टैंडर्ड एसी है, जिससे पहले जो एसी आ रहा था, उसकी कॉस्ट महंगी है। महंगी इसलिए है, उसमें बार बार कंप्रेसर आपका ऑफ होता है, बार बार कंप्रेसर ऑन होता है, तो उसमें क्या है, करंट आपका कम ज़्यादा होता रहता है। और हमारे इन्वर्टर एसी में इसमें क्या होता है, हमारा चलता रहता है कंप्रेसर, तो इसलिए हमारी जो कॉस्टिंग होती है वो कम हो जाती है। यानी कि स्पीड को मेंटेन करके चलता है, टेम्परेचर को मेंटेन रखता है, कंप्रेसर हमारा ऑन रहता है। ठीक है दोस्तों, अब इसमें मैं बताना चाहूँगा इसमें क्या होता है कि इसमें आपको हीटिंग और कूलिंग मोड भी मिलेंगे आपको। जैसे आप परचेज़ करने जाएंगे तो हीटिंग, कूलिंग ये मोड अवेलेबल मिलेगा। अब आप जैसे कोई नॉर्मल एसी लेने जाते हैं उसमें ये मोड नहीं मिलेगा।
ठीक है दोस्तों। अब इसको मैं बताना चाहूँगा कि देखो ये मेंटेन कैसे हो रहा है। एक एग्जांपल लेता हूँ मैं एक बाइक का। जैसे मान लीजिए आप बाइक को चला रहे हैं, कहीं पे रश यानी कि भीड़ है, वहाँ पर अगर आप बाइक को चला रहे हैं तो आपको बार बार कम स्पीड पर कम ज़्यादा करना पड़ेगा, तो वहाँ पे आपका कंज्यूम ज़्यादा होगा, यानी कि पेट्रोल आपका ज़्यादा कंज्यूम होगा। और उसी चीज़ को अगर आप हाईवे पे चलाएंगे तो आपका एवरेज भी मेंटेन होगा। एवरेज मेंटेन होगा तो आपका रेशियो भी अच्छा आएगा। ठीक है दोस्तों, इसी बेस पे आपका इन्वर्टर एसी काम करता है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए अपलोड करता रहता हूँ। थैंक यू दोस्तों।